अस्सलाम वालेकुम अली भाई महमदी चौक जेल माशाल्लाह से प्यारे भाई 6 अदद पीस है माशाल्लाह से। ठीक है, और इंशाल्लाह उम्मीद है 3 नर 3 मादियाँ होंगी। अल्लाह खैर करे। कबूतरों का आई क्लोजअप भी शो कराएंगे आपको, अल्लाह खैर करे। और परिंदे बहुत तगड़े हैं और रेट तो आपको पता है अली भाई का प्यार मोहब्बत का ही होता है। इंशाल्लाह जिस भाई को चाहिए रब्ता कर ले 0334 86 144 05 पे। भाई ये जो कबूतर है ना या मादी, ये बहुत अच्छी मुझे बड़ी खुद पसंद है और इंशाल्लाह आपका शौक़ बनाएगा। अभी ये क्रीज़ पूरी कर रहा है या कर रही है, इंशाल्लाह आपका शौक़ बनेगा। जो चीज़ लाता हूँ खड़काई जाता हूँ और इंशाल्लाह आपको पसंद आएंगे। एक ये मादी है और ये उल्टे हाथ में दोनों कंफर्म मादी हैं। इसमें डाउट है कि मादी के नर है, मुझे